त्याचा एक आरोपी तहबूर राणाचा प्रत्यर्पण प्रत्यर्पण झालेला आहे तो म्हणजे एक मोठा एक यश आहे आमच्यासाठी पंतप्रधान नरेंद्र मोदी की जो सरकार ने शासना ने अमेरिके बरोबर जो पाठ पुरावा केला आणि जो आमची कूटनीतिक आसिच चर्चा झाली, सतत चर्चा झाली, त्यामुने एक अमाला एक मोठी विजय मिला लिया है, राणा बदल या ते साथ एक जबरदस्त नाराजगी आ है, गुस्सा है, त्याना फांसी दिला पायेगे, त्याना कठोर सजा दिली पायेगे, असा एक लोकांची मांगनी आ है आम ची मांगनी आहे पण जेव्हा राणाला आम्ही प्रत्यर्पण करून इकडे आणतो तेव्हा काँग्रेस तर्फे तेरा राणा और मेरा राणा असा एक राजकारण सुरू होतो ज्या काँग्रेस वाल्यांनी या देशाचे महान हिंदू राजा आणि मेवाडचे शासक राणा सांगाचा अपमान केला क्या कांग्रेसवाला मनात, हा पाकिस्तानी जो राणा है बदल एक प्रेम उफाड़ माला तो कालच चे माजी गृहमंत्री कांग्रेस के ज्येष्ठ ने चिदंबरम ने एक चिट्ठी रिलीज के लिए चिट्ठी मधे त्याने राणाच्या प्रत्यार्पणचा श्रेय नाटकनेचा एक प्रयत्न त्याने केलेला आहे हा एकदम खालचा लेव्हलचा राजकारण आहे राणा मुंबईवर जो हल्ला झाला होता त्याचा एक आरोपी आहे त्याच्या विरोधात 2009 मध्ये यूपीए ची सरकार जेवी यूपीए ची सरकार होती अकरा नोवेम्बर दोन हजार नौ रोजी नवी दिल्ली मधे राणा विरोधा राणा हेडली विरोधा एन आई ए ने गुन्हा दाखिल केला होता दोन हजार अकरा मधे अमेरिकी न्यायालय राणाला सोडन देना होता या केस मधे डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन हेगन मधे एक दहशतवादी हल्ला झाला होता त्याच्यामध्ये डेनमार्क की सरकार कड़े जे का पाठपुरावा जाली आनी जे का डॉक्यूमेंट यानी पुरवला त्या आधारावर राणाला एक शिक्षा झाली चौदह वर्षाची पण आमच्या केस मध्ये त्यांची सुटका झालेली होती कांग्रेस के सरकार तर्फे फक्त एक नैराश्य व्यक्त केला गेला होता त्याने महज एक मग फक्त एक विरोध जाहिर केला आणि काही पाठ पुरावा केला नाही दरम्यान 2014 मध्ये यूपीए की सरकार गेली आणि मोदी सरकार आली त्यानंतर मोदी शासन तर्फे एक जोरदार जोरदारा पाठपुरावा सुरू हो पंतप्रधान अमेरिके राष्ट्रपति बरोबर जॉइंट प्रेस कॉन्फरन्स करता एक आरोपी प्रत्यर्पण इंडिया मधे ज्या दहशतवाद हल्ला कराया है तो जॉइंटली अपील करता आमचे पर मंत्रालय से जो अधिकारी है एन आई ते सतत अमेरिकन न्यायालय में पाठपुरावा करता एक नवीन केस उगड़न ज्यादा सुटका झाली होती, केस पुनः विरोधात पुरावा न्यायालय टाकून प्रस्तुत करून अमेरिकी न्यायालय एक असा एक इम्प्रेस के क्या परिस्थिति आम आरोपी पाजे पाइजे राणा ने सतत पिटिशन टाकला अमेरिकी न्यायालय कि आम्यर्पण प्रत्यर, मजा प्रत्यर्पण इंडिया मधे करू ना तरी ती पिटीशन विरोधा आमच पिटिशन आमच शासनातर्फे आने निदान सुप्रीम कोर्ट अमेरिका ची जो सुप्रीम कोर्ट आहे सर्वोच्च न्यायालय ते कन्विन्स राणा जो से जो पिटिशन होती फेटा राणा भारता मध्य प्रत्यर्पण का जो मार्ग है तो झाला जाता हाँ म्हणजे एक सरकार की पॉलिटिकल विल है मोदी शासन तर्फे पॉलिटिकल विथ विल होती आम यश भेटला, राणा सरखा एक खतरनाक दहशतवादी हिंदुस्तान मध्य परत आने दोन हजार आठ मध्य जेवा हिंदू मुंबई पर हल्ला झाला होता त्या दिवस लोक आठवत है 150 पेक्षा जास्त लोकांची जान त्या हल्ला मध्ये गेलीली होती आमचे मुंबई पुलिस चे मोठे मोठे अधिकारी पण त्या हल्ला शहीद झाले होते त्यानंतर कांग्रेस तर्फे एक असा प्रचार सुरू झाला की 26 11 च्या हल्ला मध्ये आरएसएस चा हात आहे जे काँग्रेस वाले सत्य होते त्यांच्या काँग्रेस चे नेते मंडळी पाकिस्तान सपोर्ट करना पाकिस्तान ला दिलासा देने असा एक दुष्प्रचार के आज आम चिदंबरम साहेब दावा करता कि सरकार प्रयत्ना मु सगे जाए कांग्रेस तर्फे हाँ जो खालव च राजण है ती आम निंदा करतो दहशतवाद देशा एक राष्ट्रीय मुद्दा है या मुद्दा कुछ प्रकार से राजण नहीं पाजे कांग्रेस तर्फे मोदी सरकार से अभिनंदन केला पाजे जे काम ते करू शकले राजवटीत तो एक मोठा काम मोदी शासन तर्फे हो आता मोदी शासन तर्फे एक जो दहशतवाद वर जीरो टॉलरेंस का कॉन्सेप्ट है तेला समझला पाजे जेव यूपीए ची सरकार होती दोन 2004 चार से दोन के, के दरम्यान नौ दहशतवादी हल्ले होते होले होते झाले होते हिंदुस्तान मध्य हिंदुस्तान यूपीए चार राजवटी दर रोज कुछ ना कुटे, कोनी ना को शहरा मध्यवाद दहशतवादी हल्ला होत होता सात हजार नौ हजार सात सौ एक चालीस दहशतवादी हल्ले होते दह वर्षा मोदी सरकार सत्तेत है पास जम्मू कश्मीर सोड़ा तो हिंदुस्तान मधे दहशतवादी हल्ले होत नहीं मंजे ये सरकार ने दहशतवादियों का विरोधात एक दहशत निर्माण के लिए लिया है पुलवामा सरकार एकादा मोटा हल्ला झाले ला है ये चाह माला खेद आए पन अतः हम चाह देशात कुटे बस मधे ट्रेन मधे नाकिया पर चौकिया वर दहसतवादी हल्ला बम विस्फोट होतना ही या श्रेय मोदी सरकार ची जो नीतियाँ हैं आता दहसतवाचा विरोधात देशाची सुरक्षा कड़क करने साठी जो दहशतवादी संगठन आए तन्चा विरोधात एक सतत काम करने जो तन्चा एक का जो धोरण है ये धोरणा मुले आमचे देशाचे निरपराध और निर्दोष नागरिक सुरक्षित झाले ले या परिस्थिति कांग्रेस तर्फे दहशतवाद वादवर राजकारण करने का पक्षा मोदी सरकार की जो उपलब्धियाँ हैं, ये चाइस्तूती गान के लापाइज़ अमला सब तो। हिंदी में दो विषय बिगड़ा है जो रायगढ़ आशिक नाशिक पालकमंत्री का जो विषय है तरह एक का सॉल्यूशन शिवसेना भाजपा राष्ट्रवादी कांग्रेस मधे बोलनी चालू आ है सुरू है गृहमंत्री अमित शाह साहबान जो दौरा है महाराष्ट्र दौर से जोड़ून तुम्हें जो बखता तो माननीय गृह मंत्री दौरा रायगढ़ जिन्कण मध्य है या कोकणत रायगढ़ राष्ट्रवादी कांग्रेस के खासदार आ प्रदेश अध्यक्ष प्रदेशाध्यक्ष तटकरे तटकरेजी घरी जात है तो एक सुसंस्कृत परंपरा है मोठे मोठे लोग सहकारी पक्षा न एक चांगला संबंध निर्माण करता हा एक भारताची परंपरा है तो परंपरा निर्वहन करना

वह काम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार ने करके दिखाया है छब्बीस ग्यारह दो को जो मुंबई पर आतंकवादी हमला हुआ थे हुए थे और तमाम हमलों में डेढ़ सौ से ज्यादा मुंबई के नागरिक मारे गए थे हमारे मुंबई पुलिस के कई सीनियर ऑफिसर्स शहीद हो गए थे ऐसे आतंकवादी हमले का एक आरोपी तहबुर राणा को प्रत्यर्पण के बाद भारत लेकर के आना मुझे लगता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार और खुद मोदी जी की एक बहुत बड़ी कामयाबी है हमारे कूटनीतिक जो अधिकारी हैं विदेश मंत्रालय में काम करने वाले जो अधिकारी हैं एनआईए को चलाने वाले जो हमारे सक्षम अधिकारी हैं उन लोगों की मेहनत और उन लोगों का जो सतत एक फॉलोअप था उसका नतीजा यह है कि राणा का प्रत्यर्पण हुआ है यह बात सही है कि 11 नवंबर 2009 में तहबूर राणा और हेडली जैसे 26 से 11 के आरोपियों के खिलाफ एनआईए ने एक मामला दर्ज किया था दिल्ली में तब यूपीए की सरकार थी और चिदंबरम साहब गृहमंत्री हुआ करते थे लेकिन यह भी बात सही है कि 2011 आते आते अमेरिकी न्यायालय ने तहबूर राणा को बरी कर दिया था इस केस में हां उसे एक दूसरे केस में जो डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन का केस था उस केस में अमेरिकी न्यायालय ने तहबूर राणा को 14 साल की सजा सुनाई थी लेकिन 26 ग्यारह के हमले में से उनको मुक्तता मिल गई थी उसको उसके बाद भारत सरकार ने महत निराशा व्यक्त की भारत सरकार ने महत आक्षेप लिया विरोध किया लेकिन जो एक सतत जो फॉलोअप होता है कूटनीतिक स्तर पर उस फॉलोअप में दम नहीं 2014 आते आते सरकार चली गई यूपीए की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सत्तासीन होते हैं और उसके बाद तहबुर राणा को हिंदुस्तान लाने का अभियान शुरू होता है नए सिरे से केस खुलवाया जाता है अमेरिकी न्यायालय में उसने 2008 के आतंकवादी हमले में कैसी भूमिका निभाई थी इसके तमाम कागजात एनआईए की तरफ से पेश किए जाते हैं अमेरिकी परराष्ट्र मंत्रालय और हिंदुस्तान के परराष्ट्र मंत्रालय के जो अधिकारी थे वो लगातार चर्चा शुरू करते हैं स्वयं प्रधानमंत्री मोदी जब वहां अमेरिका जाते हैं तो डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के राष्ट्रपति के साथ अमेरिका के राष्ट्रपति के साथ ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस लेते हैं अमेरिका के राष्ट्रपति के साथ मोदी जी ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस लेते हैं और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में दोनों राष्ट्राध्यक्ष घोषित करते हैं कि तहपुर राणा जैसे आतंकवादी का प्रत्यर्पण होना ही चाहिए राणा घबराकर रख रा... कहां बजा दिया? बोलो दस पंद्रह मिनट बाद तहबुर राणा लगातार अमेरिकन न्यायालय में पिटीशन पर पिटिशन फाइल करता रहता है कि उसको भारत नहीं भेजा जाए लेकिन भारत सरकार की तरफ से तहबुर राणा के खिलाफ जितने भी कागजात थे जितने भी डॉक्यूमेंट्स थे उसके इन्वॉल्व होने के और डॉक्यूमेंट्स जमा किया गया प्रधानमंत्री मोदी लगातार अमेरिकी राष्ट्राध्यक्षों के ऊपर दबाव डालते रहे और उसका नतीजा यह हुआ कि आज तहबुर राणा प्रत्यर्पण के बाद हिंदुस्तान आ गया है यह इस सरकार की जो पॉलिटिकल विल है राजनीतिक इच्छा शक्ति है उस इच्छा शक्ति की विजय मोदी सरकार ने हमेशा कहा कि आतंकवाद को लेकर उनके मन में उनकी सरकार का जीरो टॉलरेंस का कि पॉलिसी है और जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी की वजह से तमाम आतंकवादियों को घेर घेर करके लाया जा रहा है आतंकवादी संगठनों को निस्तनाबूद किया जा रहा है पिछले 10-11 साल से 12 साल से मोदी जी की सरकार है देश में एक समय था जब हर शहर में हर मोहल्ले में हर गली में बस में ट्रेन में स्टेशन पे एयरपोर्ट पे अक्सर ब्लास्ट होते रहते थे आतंकवादी हमले होते रहते थे यूपी UP सरकार यूपीए सरकार का एक आंकड़ा अगर आप देखें तो 2004 से 2014 के बीच नौ आतंकवादी हमले देश में हुए थे लेकिन पिछले 10-11 वर्षों में पुलवामा जैसी कुछ एक घटनाओं को छोड़ दे तो हिंदुस्तान आतंकवादी घटनों से घटनाओं से सुरक्षित हो गया है हिंदुस्तान के नागरिक अब असुरक्षित महसूस नहीं करते जो मोदी सरकार ने आतंकवाद के खिलाफ जो हल्ला बोला है आतंकवादियों को सफाया करने का जो एक पूरा अभियान चला रखा है उसका नतीजा यह है कि जम्मू कश्मीर छोड़े तो पूरा हिंदुस्तान लगभग सुरक्षित हो गया है ऐसे में मोदी सरकार का भारत की सुरक्षा और आतंकवाद का खात्मा करने का जो कार्यक्रम चल रहा है उस कार्यक्रम का अभिनंदन कांग्रेस की तरफ से होना चाहिए न कि तहपुर राणा के प्रत्यर्पण का श्रेय लेने के लिए एकदम नीचे की स्तर की राजनीति शुरू करनी चाहिए ये तेरा राणा और मेरा राणा की जो राजनीति कांग्रेस ने शुरू की है वो बहुत ही शर्मनाक है ये वही कांग्रेस वाले हैं जो हिंदुस्तान के महान हिंदू शासक मेवाड़ के शासक राजा राणा सांगा का कोअपमानित करते हैं और तहपुर राणा के लिए प्रेम अपने मन में पैदा करते हैं ऐसे कांग्रेस वाले और उबाठा वाले मैंने सुना आज उबाठा ने सामना में एडिट लिखा है और कहा है कि मोदी सरकार इसका श्रेय न ले सच पूछिए तो सिर्फ और सिर्फ मोदी सरकार ही इसका श्रेय ले सकती है क्योंकि राणा ने तमाम हरकतें करके अमेरिकी न्यायालय से छब्बीस ग्यारह के मामले से मुक्तता हासिल कर ली थी वो बरी हो गया था उसको पुनः उस में अटकाने और उसके खिलाफ तमाम सबूत पेश करने में मोदी सरकार का एक बहुत बड़ा रोल है बहुत बड़ी भूमिका है और इस नाते मोदी सरकार को इस कामयाबी के लिए हम बधाई देते हैं और जो विरोधी पक्ष में बैठे हुए लोग जो श्रेय लूटने के लिए तड़प रहे हैं उनसे मैं यही कहना चाहता हूं कि जब आपके पास सरकार थी सत्ता थी तब आपने देश हित में आतंकवाद के खिलाफ काम करने के बजाय जैसा कि बाराक ओबामा ने अपनी किताब में लिखा है कि आप पाकिस्तान पे हमला करते समय इसलिए घबरा रहे थे कि आपको डर था कि इससे हिंदुस्तान का मुसलमान नाराज हो जाएगा तो जब दहशतवाद को मजहब और धर्म से जोड़ के आप देखेंगे तो निश्चित तौर पर आप फेल होंगे फेल हुए मोदी सरकार ने दहशतवाद को धर्म और मजहब से नहीं जोड़ा उसका नतीजा यह है कि तहबुराणा का प्रत्यर्पण करने में सरकार को कामयाबी मिली सामना संपादकी में एक ये भी बात कही कि बंगाल चुनाव आएगा बिहार चुनाव आएगा इसीलिए वहाँ के जब चुनाव प्रचार होते तो ये कहने तो के, के, के लिए भी थपाने के लिए रैलियों में अपने उम्मीदवार कर सके इसके लिए ताबुर आरा बनाया गया है ये सामना ने बहुत ही नीचे स्तर के टिप्पणी की है अमेरिकी न्यायालय में पिछले कई वर्षों से हमारे तरफ से फॉलोअप चल रहा था, था छब्बीस ग्यारह के मामले में इसे तब्बूर राणा का प्रत्यर्पण होना चाहिए हिंदुस्तान में इसके लिए हम पिटिशन दल पिटीशन फाइल कर रहे थे और राणा भी अपनी तरफ से पिटीशन फाइल कर रहा था अभी दो तीन दिन पहले की बात है जब अमेरिकी न्यायालय ने उसके पिटीशन को रद्द किया नामंजूर किया और तब भारत में उसके प्रत्यर्पण का रास्ता खुला इसका बिहार या बंगाल के चुनाव से कोई देना देना नहीं है लेकिन अपोजिशन के लोग जान के करके राणा के नाम पर राजनीति करके अपना पर प्रदर्शित करेंगे कुलभूषण यादव चौबीस बिल्कुल सबको लाना चाहिए हम भी चाहते हैं कि टाइगर मेमन जिसने मुंबई में सीरियल ब्लास्ट कराए थे जो मास्टर माइंड था उस बम विस्फोटों का उसको लेकर आई और उसके पीछे जिसने जिसने पूरी योजना बनाई ऐसा हिंदुस्तान का मोस्ट वांटेड आतंकवादी दाऊद इब्राहिम को भी वापस लाना चाहिए मेहुल चौकसी जैसे लोग भी वापस आने चाहिए लेकिन जो आया है कम से कम उसके लिए सरकार को श्रेय देने की एक अपनी उदारता दिखाइए सर तो जब मुंबई की सरकार थी तो जिस प्रकार से जारी किया जा रहा था तसाक को इसके आने के बाद क्या इसे भी यूपी की सरकार पूरे पूरे हिंदुस्तान की शिक्षा है कि ताहफुर राणा को सरयाम फांसी की सजा दी जानी चाहिए जिसने मुंबई के ऊपर आतंकवादी हमला किया हमारे बेगुनाह और निरपराध नागरिकों की हत्या करने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई ऐसे व्यक्ति को किसी प्रकार के मान सम्मान देने की जरूरत नहीं है मैं जानता हूं उसका ट्रायल होगा और होना भी चाहिए क्योंकि हिंदुस्तान में एक न्याय प्रक्रिया है एक संविधान एक व्यवस्था है हमारा देश कोई बनाना रिपब्लिक नहीं है लेकिन न्याय प्रक्रिया के नाम पर जब यूपीए की सरकार ने जिस तरीके से कसाब को बिरयानी खिलाई थी इस प्रकार की बिरयानी खिलाने की कोई जरूरत नहीं बल्कि उसको तड़पा तड़पा कर मारने की जरूरत है, है मुस्लिम संगठन नमाज के बाद पूरे देश में प्रदर्शन कर रहे हैं क्या ये एक बार शाही का मैं मुस्लिम समाज से अपील करूंगा कि नए वक्फ कानून को समझने की कोशिश करिए ये कहीं से आपके धार्मिक मामलों में दखल नहीं है कहीं से आपकी मस्जिद और दरगाह को लूटने का कोई प्रयास नहीं है बल्कि वक्फ के नाम पर इस देश के मौलाना और बड़े बड़े मुस्लिम व्यापारी जो जमीनों की खरीद फरोख्त में घोटाला करते थे और गरीब मुसलमानों की जमीन लूटते थे ऐसे घोटाले बाजों के खिलाफ कार्रवाई करने का एक कायदा है वक्त की जमीनों का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए वक्त की जमीन किसके पास गई किसने क्या लिया इसका एक खुलासा होना पाई, होना चाहिए और किसी गरीब की जमीन पर अगर वक्त ने कब्जा कर लिया है तो उस गरीब को न्याय मिलना चाहिए वक्त के माध्यम से महज दो 200 करोड़ रुपए हर साल की कमाई होती है सच्चर कमेटी के रिपोर्ट के हिसाब से हर साल सालाना बारह हजार करोड़ की कमाई हो सकती है इस दिशा में सरकार तैयारी कर रही है और ये बारह हजार करोड़ केंद्र सरकार को नहीं मिलेगा बल्कि बारह हजार करोड़ के माध्यम से मुस्लिम समाज में जो गरीब लोग हैं जो हमारी विधवाएं गरीब महिलाएं हैं उनकी सेवा होगी गरीब बच्चों को पढ़ाने लिखाने उनके इलाज का काम होगा गरीब बच्चों के इलाज के लिए अस्पताल और स्कूल खोले जाएंगे इस प्रकार की व्यवस्था करने के लिए सरकार ने वह कानून में संशोधन किया है तो हमारे मुस्लिम समाज के लोग जिनको मौलाना और कांग्रेस पार्टी के लोग और तमाम जो अपोजिशन के लोग बरगला रहे हैं उसे बरगलाने में मत आइए इस कानून को समझिए फिर भी आपको लगता है कि अगर यह कानून आपके अधिकारों का हनन करता है तो आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में अब तक 12 याचिकाएं दर्ज हो गई हैं संभवता आने वाले मंगलवार यानी 15 तारीख को तमाम याचिकाओं पर सुनवाई भी होनी है लेकिन इस कानून के खिलाफ जगह जगह प्रदर्शन करना या लोगों की भावनाएं भड़काना एकदम एकदम अनुचित है ऐसा मुस्लिम समाज से मैं अपील करूंगा

मीडिया का काम है हर घटना में कोई ना कोई एंगल ढूंढते रहने का और इसलिए जब भारत के माननीय गृहमंत्री श्री अमित शाह जी महाराष्ट्र के दौरे पर आ रहे हैं रायगढ़ के जिले पे जिले का भी दौरा कर रहे हैं छत्रपति शिवाजी महाराज के रायगढ़ किले पर भी नमन करने के लिए वो जा रहे हैं वहीं पर रायगढ़ में राष्ट्रवादी कांग्रेस के सांसद और प्रदेशाध्यक्ष सुनील तटकरे के घर में भोजन के लिए भी जाने का उन्होंने प्रोग्राम बनाया है मुझे लगता है यह परंपरा बहुत अच्छी है भारतीय जनता पार्टी के नेता अपने सहयोगी दलों के नेताओं के घर पर जाएं, उनके साथ जो आपसी संबंध है उसको और प्रगाढ़ करें भोजन वगैरह के माध्यम से यह मेरे ख्याल से एक अच्छी परंपरा और यह भारत की संस्कृति रही अब इस पूरी घटना को रायगढ़ और नासिक जिले के पालक मंत्री अभी तक नियुक्त नहीं है उससे जोड़ना मुझे लगता है जो आदती है क्योंकि दोनों विषय अलग अलग हैं पालक मंत्री का जो मुद्दा है तीनों पार्टियों के नेतृत्व के बीच चर्चा का विषय है वो आपस में चर्चा करके रास्ता निकालेंगे लेकिन अमित शाह जी के सुनील तटकरे जी के घर पे जाकर भोजन करने की घटना से इसका कोई लेना देना नहीं है कृपया करके इसमें बहुत ज्यादा एंगल ढूंढने की कोशिश ना करें ठीक है बंधु